Hello students, how are you? I hope you are all well. Now we have completed examples and theory of chapter 8. Now we will move to 11th question. Question 1 to 10 are very easy question and objective type question. You have to solve, and if you face any problem, comment on comment section. I will explain them. So first we will do from question 11. 11th question. A tower is vertically placed on a horizontal plane. The tower is vertically placed on horizontal plane. If angle of elevation of sun is 30 degree and length of shadow of tower is 45 meter, then find the height of tower. This is height of tower. This is a tower. Okay? And iski shadow jo banegi is tarike se yahan pe bani kitni centimeter meter 45 meter. Okay, and angle of elevation of the sun, अगर हम यहां से खड़े होकर sun को देखें तो angle of elevation कितना बनेगा? 45 degree. Then find height of tower. We have to find height of tower. So this is h, height of tower. This is a, b and c. Let height of tower is h, ab length of shadow, length of shadow kitni hai? 45 meter. Angle of elevation, angle of elevation is 30 degree. Okay, so in right angle triangle ABC, we know that this is right angle because tower is always on 90 degree. So hame kya de rakha hai? In this triangle we have given base and this is perpendicular. So perpendicular base ka relation kis mein aayega? Wohi tan theta. In triangle ABC, tan theta is equal to perpendicular divided by base. Perpendicular is AC and base is AC, AB, and tan theta is tan 45, tan 30. AC is 45 meter. AC is h and AB is 45. Tan 30 की value we have given 1 upon under root 3 is equal to h upon 45. So h is equal to 45 divided by under root 3. अब इसको क्या कर सकते हैं? H is equal to 45 upon under root 3. Under root 3 multiply by and divide under root 3. So h is equal to 45 root 3 divided by under root 3 multiply under root 3, 3. 3 से cancel 15 times. So h is equal to 15 root 3 meter. या तो इसको हमारे यहाँ पे आंसर आ जाएगा या फिर इसको आगे कर सकते हैं. H is equal to 15 multiply by 1.732 meter. इसको solve करेंगे आगे हमारे पास आंसर आ सकता है. Okay? इस तरीके से हम इसको solve कर सकते हैं. Next, 12th, the upper part of a tree is broken by windstorm and it makes an angle of 60 degree with ground. The distance from the bottom of the tree to the point where the top touches the ground is 10 meter. Find the original height of the tree. In this question, we have given that this is a tree. Due to windstorm, it was broken from this point, and if this part of tree will be broken, then it will be fall like this. So like this. So this is point A, B, C,
एंड डी. ओरिजिनल हाइट ऑफ द ट्री इज एच. ओरिजिनल हाइट ऑफ द ट्री इज एच. लेट दिस इज एच वन एंड दिस इज एच टू. वी नो दैट इफ दिस पार्ट विल बी फॉल ऑन द ग्राउंड एंड मेक एन एंगल ऑफ व्हाट एंगल 60 डिग्री 60 डिग्री देन दिस एच टू विल बी दिस एच टू. दिस इज एच टू. ये जो हाइट होगी इसकी वही तो हाइट यहां पे आके बनेगी इसकी. तो हमारे पास क्या मिल गया हमें राइट एंगल ट्राइंगल ए बी सी. सो लेट ओरिजिनल हाइट ऑफ ट्री इज एच. ओके एंड ए सी इज इक्वल टू एच वन सी डी इज इक्वल टू एच टू. ओके एंगल ऑफ एलिवेशन इज इक्वल टू 60 डिग्री. तो देखो हम क्या करेंगे. सबसे पहले ए बी सी को यूज करके हम क्या कर सकते हैं एच वन फाइंड कर सकते हैं क्योंकि ये हमें गिवन है. ए बी तो गिवन होगा हमें 10 मीटर. द डिस्टेंस फ्रॉम द बॉटम ऑफ द ट्री ऑन द पॉइंट वेयर द टॉप टचेस द ग्राउंड इज 10 मीटर. मतलब ये कितना है 10 मीटर. ए बी इज 10 मीटर. ए बी इज 10 मीटर. ओके सो नाउ बाय द यूजिंग इन राइटिंग ट्राइंगल ए बी सी दिस इज वी हैव टू फाइंड दिस परपेंडिकुलर. वी हैव टू फाइंड दिस परपेंडिकुलर एंड दिस इज बेस. तो परपेंडिकुलर बेस का रिलेशन किसमें आएगा 10 थीटा में. बाय द यूजिंग 10 थीटा वी विल सॉल्व एच वन एंड आफ्टर दैट दिस इज हाइपोटेनस एंड दिस इज बेस. तो रिलेशन ऑफ हाइपोटेनस एंड बेस इज कम इन कॉस थीटा. तो बाय द यूजिंग कॉस थीटा वी विल फाइंड दिस हाइट एंड दिस हाइट विल बी इक्वल टू दिस. सो आफ्टर एडिंग एच वन एंड एच टू वी विल फाइंड द टोटल हाइट ऑफ द ट्री. सो इन ट्राइंगल ए बी सी वी नो दैट परपेंडिकुलर बेस का रिलेशन 10 थीटा. 10 थीटा इज इक्वल टू परपेंडिकुलर इज ए सी एंड बेस इज ए बी. परपेंडिकुलर इज ए सी एंड बेस इज ए बी. 10 60 इज इक्वल टू ए सी इज एच वन एंड ए बी इज 10. 10 60 इज इक्वल टू अंडर रूट 3 इज इक्वल टू एच अपॉन 10. तो एच H1 इज इक्वल टू 10 अंडर रूट 3 मीटर. दिस इज H1. ओके नाउ अगेन इन राइट एंगल ट्राइंगल ए बी सी नाउ वी हैव टू फाइंड हाइपोटेनस. तो दिस इज बेस एंड हाइपोटेनस किसमें आएगा cos थीटा. cos थीटा इज इक्वल टू क्या होगा बेस डिवाइडेड बाय हाइपोटेनस. बेस इज ए बी एंड हाइपोटेनस इज बी सी. कॉस 45 कॉस 60 इज इक्वल टू ए बी. ए बी इज गिवन 10 एंड बी सी वी हैव टू फाइंड बी सी. बी सी इज एच टू. ओके कॉस 60 की वैल्यू होगी 1/2 इज इक्वल टू 10 डिवाइडेड बाय एच टू. तो एच टू इज इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई बाय 10. तो एच टू इज इक्वल टू 20 मीटर. नाउ वी हैव टू फाइंड ए बी. ए बी इज इक्वल टू ए सी प्लस सी डी. ए सी प्लस सी डी. तो एच इज इक्वल टू एच वन प्लस एच टू. एच वन इज 10 अंडर रूट 3 प्लस 20. 10 रूट 3 का मतलब रूट 3 की वैल्यू पुट कर दो यहाँ पे 1.732 प्लस 20 ये हो जाएगा 17.32 प्लस 20 इज इक्वल टू 37.32 मीटर. ये हमारा क्या आ गया. सो
कंक्लूजन लाइन जरूर लिखनी है, ओरिजिनल हाइट ऑफ ट्री इज 37.32 मीटर। आंसर 13th क्वेश्चन, फ्रॉम ए पॉइंट ऑन द ग्राउंड विच इज 120 मीटर अवे फ्रॉम द फुट ऑफ द अनफिनिश्ड टावर, फ्रॉम ए पॉइंट ऑन द ग्राउंड विच इज 120 मीटर अवे फ्रॉम द फुट ऑफ अनफिनिश्ड टावर, दिस इज अनफिनिश्ड टावर, फ्रॉम द फुट ऑफ दिस टावर 120 मीटर अवे, द एंगल ऑफ एलिवेशन ऑफ द टॉप ऑफ द टावर इज 30 डिग्री। Now this time when this is unfinished, the angle of elevation is 30 degree. Okay. Find how much height of the tower have to increase so that its angle of elevation at the same point will be 60 degree. हम क्या कह रहा है कि इस height को यहाँ से ऊपर तक कितना और increase कर दें कि जो angle of elevation होगा वो कितना हो जाए 60 डिग्री। ओके, तो हमें क्या करना है, दिस इज पॉइंट ए, दिस इज पॉइंट बी, सी एंड डी, तो लेट वी हैव टू इंक्रीज एच मीटर, लेट वी इंक्रीज्ड हाइट of tower is h meter, let we increase the height of tower is h meter and let ac, ac को हम let कर लेते हैं x, ac is equal to x and ab is given 20 meter, angle of elevation angle of elevation is 30 degree, that is the angle of elevation is equal to ABC, angle ABC is equal to 30 degree, and another angle of elevation ABD is 60 degree. Now we will take triangle ABC, in right angle triangle A, B, C. In right angle triangle A, B, C, उसमें क्या होगा? This is perpendicular and this is base. We will take tan theta, but angle will be 30 because for this triangle we have angle of elevation is 30 degree. So in triangle A, B, C, tan theta is equal to perpendicular AC upon AB. AC upon AB, tan theta tan 30 is equal to AC is x और AB is 120, tan 30 is 1 upon under root 3 is equal to x upon 120, तो x की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई 120 divided by under root 3 meter, ये हमारे पास एक्स की वैल्यू आ गई। अब हम क्या करेंगे, नाउ वी विल टेक ट्राइंगल ए बी डी, इन राइट एंगल ट्राइंगल ए बी डी, इसमें भी ये पूरा क्या है परपेंडिकुलर, दिस इज बेस, तो क्या होगा टेन थीटा, टेन थीटा इज इक्वल टू ए डी, परपेंडिकुलर इज ए डी एंड बेस इज ए बी, टेन थीटा इज टेन 60, tan 60 is equal to AD is AC plus CD, AC plus CD divided by AB, AB is 120, AB is 120, tan 60 value under root 3 is equal to AC is x meter plus CD is h meter divided by 120. अब हम क्या कर सकते हैं, x प्लस h इज इक्वल टू 120 अंडर रूट 3, यहां से हम x की वैल्यू 120 अपॉन अंडर रूट 3 कर सकते हैं, x की वैल्यू तो 120
या फिर एक काम करो, इसको लिखो इक्वेशन नंबर वन, इसको इक्वेशन नंबर टू, पुट इन द वैल्यू ऑफ एक्स इन इक्वेशन टू. सो 120 डिवाइडेड बाय अंडर रूट थ्री प्लस एच इज इक्वल टू 120 अंडर रूट थ्री. तो एच इज इक्वल टू 120 अंडर रूट थ्री माइनस 120 डिवाइडेड बाय अंडर रूट थ्री. ये इधर प्लस उधर जाके माइनस का हो जाएगा. तो एच इज इक्वल टू अंडर रूट थ्री इज एलसीएम. तो 120 अंडर रूट थ्री पहले से ही है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे अंडर रूट थ्री से, माइनस अंडर रूट थ्री कैंसल, क्या बच गया 120. सो एच इज इक्वल टू 120 मल्टीप्लाई बाय अंडर रूट थ्री मल्टीप्लाई अंडर रूट थ्री थ्री माइनस 120 डिवाइडेड बाय अंडर रूट थ्री. ये हमारे पास का सॉल्यूशन आ गया. अब एच इज इक्वल टू 360 माइनस 120 डिवाइडेड बाय अंडर रूट थ्री इज इक्वल टू क्या आ सकता है 240 डिवाइडेड बाय अंडर रूट थ्री. फिर से इसको अंडर रूट थ्री से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई, क्या आएगा एच इज इक्वल टू 240 अंडर रूट थ्री डिवाइडेड बाय थ्री, थ्री से कैंसिल 80. तो 80 रूट थ्री मीटर. हम इसमें अगर वैल्यू दे रखी अंडर रूट थ्री की तो क्या दे रखी होगी 1.732, जिसको आगे हम इसको सॉल्व कर सकते हैं. तो क्या आंसर आ जाएगा 0 का 0 8 6 8 48 48 4 कैरी 8 3 का 24 732 तो 0 का 0 8 2 का 16 1 कैरी 8 3 का 24 प्लस 1 25 2 कैरी 8 7 का 56 प्लस 2 58 5 कैरी 8 1 का 8 प्लस 5 13 1 2 3 आफ्टर डिजाइन पॉइंट तो 138 तो 138.56 मीटर इसका सॉल्यूशन आंसर फाइनल आंसर. सो वी हैव ये दिस इज एच. सो वी हैव टू इंक्रीज 138.56 मीटर हाइट ऑफ दिस टावर सो दैट एंगल ऑफ एलिवेशन विल बी 60 डिग्री वी विल गेट. ओके.